नहीं मिलेगा। क्या? वही जो तुम मांग रहे हो। क्या मतलब? तुम्हें क्या लग रहा है ये 10 रुपए दान करके तुम भगवान से अच्छी गाड़ी, घर, पैसा ये सब मांगोगे और तुम्हें मिल जाएगा? तो तुझे पैसे दे रहा हूँ, ऊपर से तू मुझे ही ज्ञान दे रहा मैं है। तो बस तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि तुम दो बातों में गलत हो। पहली ये कि तुम मानते हो कि भगवान कोई आसमान में बैठा व्यक्ति है जो तुम्हारी सारी इच्छाएं पूरी कर देगा। भगवान कोई आसमान में नहीं बैठा, वो तो तुम्हारे आसपास है। और दूसरा कि तुम दान में अपना स्वार्थ ढूंढते हो। मतलब दान करने के बाद मन में आने वाली ये भावना कि मैंने किसी का भला करा है, ये भी अपना स्वार्थ है। और ऊपर कोई भगवान नहीं है जो ये सब देख रहा है। अरे ये क्या कर रहे हैं जब आसमान में भगवान नहीं है जो ये दान दक्षिणा देख रहा है, तो मैं क्यों दूं तुम्हें 10 रुपए? मैं इन पैसों से सिगरेट पी लूंगा। मैंने कहा आसमान में भगवान नहीं है, लेकिन तुम्हारे आसपास तो है। देखो तेरे भविष्य की फील्डिंग कैसे